हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दियों में बनने वाला काढ़ा, जो कि बहुत फ़ायदेमंद होता है खांसी जुकाम में। तो यहाँ पे तेज पत्ता लिया है, काली मिर्च लिया है, मैंने लौंग लिया है, तुलसी लिया है और दालचीनी लिया है। तो ढेर सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे ले ली है, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रही है। तो यहाँ पे मैं एक एक करके ये कूटन में इसको अच्छे से कूट लूँगी। तो यहाँ पे बड़ी इलायची, अदरक, तुलसी और साथ में मैंने काली मिर्च लिए, लौंग लिए, सबको अच्छे से कूट लीजिएगा। ऐसा एक पेस्ट सा तैयार हो जाएगा। फिर तेज पत्ता ऐड कीजिएगा गर्म पानी में। गर्म पानी आप पहले ही चढ़ा दीजिएगा। फिर तेज पत्ता बॉईल होने के बाद आप ये ऐड कर दीजिएगा सारे मसाले जो हमने बनाया है पेस्ट। तो तैयार है हमारा ये सर्दियों में चलने वाला बढ़िया काढ़ा।